हो बता देंगे तने तेरे दोस्त तेरे मित्र, HR गाड़ी नंबर मतलब बदमाशा का क्षेत्र। और बच कर निकले यहाँ से जितना बच सके, अपनी आकड़ को कृपया अपनी जेब में रखें। हो बता देंगे तने तेरे दोस्त तेरे मित्र, HR गाड़ी नंबर मतलब बदमाशा का क्षेत्र। और बच कर निकले यहाँ से जितना बच सके, अपनी आकड़ में गाल गहरा गोज में रखें। हो बैठे अफसोस में थे गैंग वैंग माफिया, राजनीति आले सारे खड़े